परवीन शाकिर और जॉन कीट्स, दो शायर, दो ज़माने, लेकिन एक जैसा दुख। 1795 में पैदा होने वाला अंग्रेज़ी अदब का जवां साल शायर जॉन कीट्स, जिसके अशार खूबसूरती और उदासी का हसीन इम्तिजाज रखते थे, जो शोहरत की बुलंदियों को छूकर सिर्फ 25 साल की उम्र में इस जहान फ़ानी से रुखसत हो गया। दूसरी 1952 में पैदा होने वाली उर्दू अदब की खुशबू की शायरा परवीन शाकिर, जिसकी शायरी में मोहब्बत, नस्वानी जज्बात और दर्द की तमाम कैफियत शामिल थीं। आज की वीडियो में हम दोनों की ज़िंदगी के एक ऐसे गम का जिक्र करेंगे जिसने उनकी ज़िंदगियों को ज़ख्म तो किया, मगर उनकी शायरी को लाजवाल बना दिया। दोनों ने मोहब्बत की, मगर वो मुकम्मल ना हो सकी। दोनों ने लफ्ज़ों को ज़िंदगी में समेटा, मगर ज़िंदगी ने उन्हें मोहलत न दी। परवीन शाकिर और जॉन कीट्स की शायरी से ख़ास तोहफ़ा, मोहब्बतों के नाम, मुख्तसर बैकग्राउंड और तशरीह के साथ। परवीन शाकिर और जॉन कीट्स, मोहब्बत का अधूरा सफ़र। कभी रुक गए, कभी चल दिए, कभी चलते चलते भटक गए, यूं ही उम्र सारी गुजार दी, यूं ही जिंदगी के सितम सहे। कभी नींद में, कभी होश में, तू जहां मिला तुझे देख कर, ना नजर मिली ना ज़बां हिली, यूं ही सर झुका के गुजर गए। कभी जुल्फ पर, कभी चश्म पर, कभी तेरे हसीन वजूद पर, जो पसंद थे मेरी किताब में, वो शेर सारे बिखर गए। मुझे याद है कभी एक थे, मगर आज हम हैं जुदा जुदा। वो जुदा हुए तो संवर गए, हम जुदा हुए तो बिखर गए। कभी अर्श पर, कभी फर्श पर, कभी उनके दर, कभी दर बदर, गम आशिकी तेरा शुक्रिया, हम कहां कहां से गुजर गए। परवीन शाकिर, जो 25 साल की उम्र में खुशबू की इशाअत के बाद शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच चुकी थी, अपनी ज़िंदगी में मोहब्बत की खुशबू को हमेशा के लिए बसाने का ख्वाब देखते जब अपने वालिदैन से उसकी इजाज़त तलब करने लगी, तो उसके ख्वाब को यह कहकर चकनाचूर कर दिया गया कि तुम्हारा हमसफ़र कोई ऐसा शख्स कैसे हो सकता है जो हमारे मजहबी फ़िरक़े और मसलक से ताल्लुक़ ना रखता हो। तुमने ये सोचा भी कैसे? कामयाबी, शोहरत और अच्छे मुआशी हालात के बावजूद मशरिक़ी लड़की अपनी मोहब्बत हार कर ज़िंदगी के जहर को पीती रही। बक़ौल परवीन शाकिर, उसको ना पा सके थे जब, दिल का अजब हाल था, अब जो मुड़ कर देखिए बात थी कुछ मुहाल भी। मेरी तलब था एक शख्स, वो नहीं मिला तो फिर हाथ दुआ से यूं गिरा, भूल गया सवाल भी। वालिदैन की रज़ामंदी के साथ अज़दवाजी ज़िंदगी का सफ़र शुरू किया, नए सिरे से ख़ुद को संभाला और जोड़ा, मगर परवीन शाकिर की तालीम, शोहरत और पेशा वाराना कामयाबियाँ उसकी ज़ाती ज़िंदगी का सबसे बड़ा दुख बन गईं और ये सफ़र तलाक़ पर ख़त्म हो गया, जिसने परवीन शाकिर को अंदर से बिल्कुल तोड़ दिया। जाने इन दुखों को उठाए वो किन सोचों में थी कि एक सुबह कार हादसे में शदीद ज़ख्मी हो गई और 1994 में खुशबू का ये सफ़र हमेशा के लिए इख्तिताम पजीर हो गया। परवीन शाकिर अपनी नौजवानी से एक ऐसे शायर से बहुत मुतासिर थीं जिसे वो गोशाए चशम में शायर जमालियात का नाम दे चुकी थी। उस शायर की ज़िंदगी में दुखों और गमों ने हमेशा अपना डेरा डाले रखा, और जब उसे मोहब्बतों का सायबान मैसर भी हुआ तो बक़ौल जॉन एलिया उसने खून थूकना शुरू कर दिया। उसे टीबी जैसे मोहलिक मर्ज ने आ लिया और 1921 में सिर्फ 25 साल की उम्र में वो इस जहान फ़ानी से रुखसत हो गया। जी हाँ, ये शायर था जॉन कीट्स। 8 साल की उम्र में बाप और 14 साल की उम्र में माँ ने भी जब इस दुनिया को खैराबाद कह दिया और कुछ दिन बाद छोटा भाई भी टीबी का शिकार होकर रुखसत हो गया, तो कीट्स की शायरी और मिजाज ने दुखों की चादर ओढ़ ली। मगर 23 साल की उम्र में उसकी मुलाकात 19 साला फ़ैनी से हो गई और चंद ही दिनों में कीट्स उसकी शख्सियत के सहर में गिरफ्तार हो गया। मगर मोहब्बत का दामन पकड़ते ही जिंदगी कीट्स से अपना हाथ छुड़ाने लगी।
और उसे पहली खून की उल्टी हो गई जिससे उसे टीबी होने का पता चला। 19वीं सदी तक टीबी लाइलाज मर्ज था, इसलिए अपने ख़त में वो फैनी से जिक्र करता है कि मैं अब शायद ज़्यादा ना जी पाऊँ। इन उदासी के दिनों में मुझे सिर्फ तुम्हारी याद एक मसूरकन एहसास देती है। कीट्स के दुख जब कागज़ पर मुंतकिल हुए तो एक आलम उसकी शायरी के सहर में गिरफ्तार हो गया। अपनी बेइंतहा मोहब्बत और जानलेवा बीमारी के दुख को वो अपने दोस्त के नाम लिखे गए ख़त में इस तरह बयान करता है कि आंखें पुरनम हो जाती हैं। 1 नवंबर 1820 को ब्राउन के नाम लिखे गए ख़त में जॉन कीट्स लिखता है, द परसुएजन दैट आई शैल सी हर नो मोर विल किल मी। माई डियर ब्राउन, आई शुड हैव हैड हर when I was in health, and I should have remained well. I can bear to die. I cannot bear to leave her. तर्जुमा, ये यकीन कि अब मैं उसे कभी ना देख पाऊंगा मुझे मार डालेगा। काश मैं उसे अपनी सेहत के दिनों में पा लेता तो शायद हमेशा तंदुरुस्त रहता। मैं मरने का दुख सह सकता हूँ मगर उसे छोड़ने का नहीं। Ah, dearest love, sweet home of all my fears and hopes and joys and panting miseries. Tonight, if I may guess, thy beauty wears a smiling of such delight, as brilliant and as bright as when with ravished, aching, vassal eyes, lost in soft amaze, I gaze.